एक तरफ भ्रम एक तरफ कर्म, बीच खड़ा मैं अपना धर्म कर रहा हूँ। जो दिख रहा है वो सच नहीं। एक तरफ भ्रम एक तरफ कर्म, बीच खड़ा मैं अपना धर्म कर रहा हूँ। जो दिख रहा है वो सच नहीं है, सच कहे मैं खुद को प्रकट कर रहा हूँ। एक तरफ भ्रम एक तरफ कर्म, बीच खड़ा मैं अपना धर्म कर रहा हूँ। जो दिख रहा है वो सच नहीं है, सच कहे मैं खुद को प्रकट कर रहा हूँ।